हाय दोस्तों, मेरा नाम है शिवम कुमार। आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि शिवम नाम का रिंगटोन आप कैसे बना सकते हैं अपने मोबाइल से। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर थोड़ी सी वीडियो भी आप स्काइप करेंगे तो आपको कुछ समझ में आने वाला नहीं। सब्सक्राइब करें शिवम अपडेटेक। हमारे नए नए वीडियो को सबसे पहले आप अपने मोबाइल पे पाएँ और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहले आप अपने फ़ोन का डाटा ऑन करें। उसके बाद हम वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ लिंक को जाकर कॉपी कर लें। कॉपी करने के बाद आप उसे अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाकर पेस्ट करें। क्रोम ब्राउज़र में जाके पेस्ट करें और उसके बाद कुछ ही देर के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलने लगेगा। वीडियो को स्काइप ना करें, ना तो कुछ भी समझ में नहीं आने वाला। कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस मिलेगा। आपके सबसे ऊपर स्टेप 1 का ऑप्शन आएगा इंटर योर नेम। आपको उसमें अपना नाम भरना है। जैसे कि मैं शिवम भर रहा हूँ, SHIVAM। उसके बाद दूसरा स्टेप में आपको चूज़ टेक्स्ट मैसेज। आपको कौन सा मैसेज चूज़ करना है प्लीज़। तीसरा स्टेप है आपको सेलेक्ट बैकग्राउंड म्यूजिक फ़ोन बेल। Shivam, you just received a text message. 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 Shivam, you just received a text message.